रखमाम जी उर्दू इमला का लेक्चर है कुछ वर्ड्स हम लोगों ने देखने हैं उनको ज़रा देखते हैं जी एक वर्ड है मक्का मदीना मक्का बड़ा आसान सा वर्ड है मक्का मीम काफ और हे का जोड़ है काफ़ यह लाम लफ्स के दरमियान में आए तो उसका वही जोड़ बनता है ये वही उसकी नेचर होती है जो अलिफ़ के साथ जोड़ की नेचर होती है तो देखें जी ये चीज़ कैसे बनेगी बड़ी आसानी से बन जाएगी हमारे पास कैसे बनेगी सर ये देखें ये मीम अलिफ़ माँ का जोड़ है इसके ऊपर कश लगा दें तो यह काफ़ बन जाएगा और यहीं से एक मध लगा दें तो ये क्या वर्ड बन गया मक्का दोबारा देखें कैसे है दो नुकतों के बराबर लाइन लगाएं यहाँ से अल्फ़ के साथ जोड़ बन गया ऊपर कश लगाएंगे तो ये काफ वाला जोड़ बन गया मीम और काफ़ ठीक है और यहीं से आगे हे लगा तो ये क्या बन गया मक्का अगला हमारे पास वर्ड क्या है वो है जी मदीना तो देखिए जी मदीना कैसे लिखा जाएगा वो बड़ी आसान से लिखा जाएगा कैसे मीम और ये आगे दाल के साथ जोड़ा है देखिए ये मीम की शक्ल है सही है आपने काम क्या करना है आपने इस मीम की शक्ल को यहां से इसका बेदल बद के जिसम को जोड़ नहीं होता ऐसा इस किस्म को जोड़ लगा दे हो गया अच्छा अब आगे मदीना और ये दाल आखिर में तो रे वाली शक्ल बनेगी अब देखिए ये एक छोटी बे और ये एक मद तो ये वर्ड क्या है मदीना ठीक हो गया तो मक्का मदीना ये हमारे पास पहले वर्ड से लिखना ठीक बच्चे वो गलत कैसे करते हैं मदीना लिखते हुए वो मदीना लिखते हुए यूँ देते हैं कि ये और ये और ये और ये कहते हैं ये मदीना लिख दिए तो भाई ऐसे नहीं करना ठीक है जहाँ पर धंदाने बनाने हैं वहीं पर धंधा ही बनाने हैं इतने बड़े बड़े शोशों की जरूरत वहां पर नहीं है आगे देखें अच्छा जी अगला हमारे पास वर्ड है जी पहुंचने ये पहुँचा और पहुँचाया हम पहले लिख चुके हैं कैसे बनेगा देखे सर ये पे है कि बनी ये पे और ये हे है ये पहुंचे वाला है ऐसा अब इसके साथ इसको ऐड ऐडो करना है नून को और फिर इसको ऐड करना है जिम के खानदान को जिम खानदान में से क्या आना है चे आना है तो देखें कैसे करेंगे सर ये जैसा परिंदा उड़ता है ऐसा परिंदा उड़ाएं ये पे बन गया ये हे बन गया यहाँ से एक मद वाला जोड़ लगाएं ये नून कैसा बन गया अब यहाँ से आगे जिम की शक्ल लगा दें ठीक है अब अगर यहां से वर्ड लिखना हो ना पहुंचना तो सही सिंपल यहां से बेले बा लगा दे, यही क्या वर्ड बन जाएगा ठीक है अगर यहीं से देखें ये पे, ये हे, ये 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 पे हे मद वाला जोड़ ये जीम और ये बेले बा लगा दें तो ये वर्ड क्या बन जाएगा पहुंचता फलां बंदा पहुंचता ही होगा ठीक है लेकिन हम लोगों ने अभी क्या वर्ड लिखना है पहुंचने तो बड़ी सादी सी कहानी है इसमें कोई मसली बात को नहीं है कि सिर्फ आखिर क्या कर दें नून और बड़ी ये लगा दें तो कैसे बनेगा पे हे मद जोड़ जीम और आगे ये देखे जी, ये जीम का खानदान पे हे ये नून को जाहिर कर रहा है ये जीम को जाहिर कर रहा है ये नून लगा दे तो ये क्या वर्ड बन जाएगा पहुँचने ठीक हो गया दोबारा देखे कैसे किया हम लोगों ने पे हे आगे नी नून ये जीम और ये बढ़िए अब ये क्या वर्ड बन जाएगा पहुंचने या ते लगा दे तो पहुंचते वो पहुंचते ही होंगे ठीक है पहुंचते पहुंचते देर हो गई वगैरह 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 तो इस्तेमाल के हिसाब से नून और ते का फ़र्क आ जाता है ठीक हो गया इसमें बस समझ के आ ले कि सर ये पे और हे है अब यहाँ पर डायरेक्ट जीम का ख़ानदान नहीं लगाना अगर डायरेक्ट यहाँ पर जीम का ख़ानदान लगा देंगे यानी कि दरमियान में इस हिस्से में ये मद नहीं लगाएंगे तो ये नून को नहीं जाहिर कर रहा होगा ये वर्ड पहचान बन जाएगा ठीक हो गया अब जितनी दफ़ा वो आप लोग वैसे देख चुके हैं आपको मुझसे सदा आगे होगा कैसे लिखना है आगे चलें आगे चलते हैं जी अगला हमारे पास वर्ड है जी वाह दानियत होने कि सिर्फ को कहते हैं देखें पहले वाह तो देखें कैसे ये बड़ा आसान सा ये वाव है ये अलिफ है और ये जीम और दाल का जोड़ है ठीक है तो ये है वाहि दोबारा देखें कैसे है वाव अलिफ लफ्ज के दरम्यान मैं तो उठा के बनाया और ये मैंने जीम दाल जद वाला जोध बना दिया या हे दाल हद वाला वाहिद वाहिदे ज़ेर है अब है नीयत तो देखें नून और ये ये और आगे क्या लगा दें ये ते लगा दें ये क्या बन जाएगा वहदानियत ठीक है दोबारा देखें दोबारा देखें कैसे बन जाएगा वाव अलिफ हे दाल यहाँ तक आसान है ये देखें ये नून है ये ये है और इसके आगे ऊपर से उठा कर यहाँ से बे बना बे का ख़ानदान लगा दें तो वहदानियत नीयत भी ऐसे ही लिखा जाता है किसी बंदे की नीयत क्या है ठीक हो गया को बात पहले पढ़ी इस तरह के और भी इस तरह वर्ड हो सकते हैं वर्ड होते हैं ना सप्त करना तो वो भी सेम ही लिखा जाएगा कैसे लिखा जाएगा से बे और ते ठीक मोर सप्त करना लेकिन अगर यहीं पर वर्ड होता ना शब्द या सब यानी कि सीन का बे के साथ तो पर ये होता तो फिर यह जोड़ना होता है उस वक्त कि सर ये कि ये तो सर सीन का बन गया और आगे बे बन गया नहीं भाई ऐसे नहीं है सीन के अपने तीन धंदाने बनेंगे फिर जोड़ लगेगा और फिर ये बे लगेगा अब यह वर्ड है सब लेकिन ये वर्ड सेब नहीं है अब अगर ये एक कहें कि सर ये सीन बन गया ना और ये बन गया और ये बे बन गया और यहां पे अब ये सब है सीन और बे का जोड़ है ये शीन और बे का जोड़ है लेकिन अगर यहां पर आप ये लगा दें और आप कहें यह सेब बन गया तो ऐसे नहीं है अब अगर सेब लिखना हो तो फिर कैसे लिखेंगे सीन ये, ये का शोशा ये जोड़ और ये फिर बे अब ये क्या है सेब है एप्पल वाला सेब ठीक है या यही वर्ड आपका क्या है सबब है ठीक है तो वो भी ऐसे होता है ना कैसे है सीन ये बे ये जोड़ और ये बे तो जरा कहानी समझनी है अगर वर्ड लिखना होता सब या नियत तो देखे ये नून और ये और बे का खानदान सब लिखा है से और बे और आगे ते का ख़ानदान यानी कि दो धंदानों से हमारा काम चल गया लेकिन अगर कोई बंदा कहे कि सर यही दो धंदाने लगाएं और सीन बन गया तो ये गलत है सीन के लिए क्या करेंगे सीन के अपने तीन धंदाने आएंगे फिर जोड़ आएगा और फिर बे का ख़ानदान आएगा ये जो हिस्सा है ये अलग से हिस्सा जोड़ को ज़ाहिर कर रहा है अगर आप कहें यहाँ पर ये लग गई है बीच में अलग से और सेब बन गया है तो ऐसे नहीं है अगर सीन के खानदान और बे के खानदान में भी लफ्ज हो तो फिर अब क्या करना पड़ेगा शोशा बना के जोड़ बनाना पड़ेगा जिस तरह सर आगे, आगे चलते अच्छा जी अगला हमारे पास वर्ड है जो हम लोगों ने लिखना है वो है जी लश्कर ठीक है जी क्या वर्ड है जी हम लोगों ने क्या लिखना है लश्कर ओके जी तो लश्कर को कैसे लिखेंगे ये देखें ये लाम है अब आगे देखें ये या सीन के तीन दंदाने हैं फिर ये बे अले बा वाला जोड़ है और फिर ये काफ है और फिर ये रे है काफ और रे का जोड़ लश्कर दोबारा देखें कैसे बनाएगा लाम ये देखें दो हुक्स बनी तो सीन के तीन दंदाने बन गए फिर इसका जोड़ लगाने के लिए एक किस्म का बा बावल जोड़ जैसे लगता है वैसे लगाया ऊपर कशक लगा दी तो काफ बन गया और यहीं से रे लगा दी तो ये मेरे पास क्या वर्ड बन गया लश्कर अब जरा देखते हैं कि लश्कर को गलत कैसे कैसे लिखा जा सकता है एक तो गलत यूं लिखा जा सकता है कि लाम ये सीन और ये काफ़ ये देखें धंधाने कम कर दें कहें यहां यहाँ पूरे हो गए तो ये एक पहली गलती तो ये हो जाएगी ठीक हो गया जी दूसरी गलती क्या हो जाएगी ये तो ये मैं तकल्लुफ कर दी है वगरना जो जुल्म की जाता है वो क्या किया जाती है यूं लिखा जाता है लाम है ये शीन है ये काफ है और ये रे है भाई ऐसे नहीं करना सीधी लिखाई नहीं है खूबसूरत करनी है लिखाई तो ऊपर से नीचे इस डायरेक्शन में आई आप लोगों को बार बार बता रहा हूं और दूसरा हर चीज को उठा के ऐसा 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 करना जरूरी नहीं है अगर आपका काम इस चीज से यू यूं यू चलता है तो आप इससे चलाए ठीक है इनको कहते हैं दंदाने ये जो ऊपर उठा के ले जाते हैं ना ये होता है शोषा याद रखिए शोषा मजबूरी का नाम है खुशी से नहीं बनाया जाता ठीक है हम इसको फर्ज समझ के बनाना शुरू कर देते हैं इसलिए फिर कहते हैं जी वो राइटिंग बड़ी गंदी है आगे चलें जी आगे चलते हैं अच्छा इसी के साथ एक वर्ड लश्कर के शुरू से अगर लाम हटा दें तो ये हमारे पास वर्ड शुक्र बन सकता है ठीक है तो कैसे बनेगा ये देखें ये दो हुक्स यानी कि तीन दनाने सीन के बन गए और ये बेले ऊपर काफ की कशक और यहां से रे अब ये क्या वर्ड है शुक्र ठीक है अगर यहीं पे सीन के ऊपर जबर आ जाए तो ये वर्ड मीठी चीज़ को कहते हैं ठीक हो गया जी अगला हमारे पास वर्ड है जी संभाल संभाल कर रखना सेफ्टी से रखना ठीक है ध्यान से रखना अब देखे संभाल किस किस का जोड़ है सर ये सीन का खानदान और सॉरी सीन का खानदान फिर उसके बाद यहाँ पर क्या है नून है फिर उसके बाद क्या है बे और हे यानी कि भारी लफ्ज़ बे की भारी शक्ल है ठीक है इस यानी कि ये वाली शक्ल है और फिर इसका सो, जोड़ किस है अलिफ के साथ है ये एक जोड़ में कटे आएंगे और चूंकि आतीफ है तो लाम अलग से आ जाएगा इस जोड़ के अंदर नहीं आएगा तो जरा देखें जी ये संभाल को कैसे लिखा जाएगा पहले देखें जी गलत कैसे लिखा जाता है एक तो गलत यूं लिखा जाता है जो मैं आपको बार बता रहा सीन और नून और बे और फिर ये है और ये अलिफ और ये यूं करके ऐसे लिख देते हैं मेहरबानी करनी है ऐसे नहीं करना ठीक है एक तो बनाने दंदाने तो दंदाने कैसे ऊपर से नीचे अच्छा ऊपर से नीचे बनाते हो गलती कहती है सर ये सीन है फिर ये नून है फिर ये बे है और ये हे है और ये अलिफ है अब यहां पर यूं लिख दिया संभाल शकल तो इसकी दुरुस्त हो गई है लेकिन टेक्निकली गलत हो गया नीचे, नीचे, नीचे। एक दो तीन चार पांच, पांच मैक्सिमम कितने बनाने हैं चार तो चार के बाद अगर पांच बार तो क्या करना है जी शोशा शरीफ बनाना है तो देके देके शोशा कैसे बनेगा बड़ी आसान सी बात है सुन्नत में नहीं बनाया सीन और ये नून हो गया अब देखें यहाँ से मध वाला जोड़ लगाएँ और ये दो आँखों वाली हे लगा दें ये मध किस को जाहिर कर रही है बे को जाहिर कर रही है और ये अलिफ और ये लाम ये जो मैं धंधा ना यहाँ पर बनाता हूँ तो जान बुखिए थोड़ा ज़्यादा उठाता हूँ ताकि आप लोगों को समझ आए कि यार ये अलग से हो रहा है वगैरह ना इतने से कहा बन जाएगा सीन ये नून ये मध वाला जोड़ ये बे और ये है संभाल ठीक है अगर कोई बंदा सारे काम कर दे यानी कि ये सीन ये नून और यहां से डायरेक्ट दो चश्मी ए लगा देगा तो भी ये गलत हो जाएगा क्यों ये दो चश्मी एक साथ आ बेदरमिया भी जाहिर नहीं हो रही ठीक हो गया सही है जी तो ये संभाल समझ आया कैसे लिखा जाएगा संभाल इस तरीके से लिखा जाएगा संभाल कर रखना अगर यहीं पर वर्ड होता संभलना तो वो भी ऐसे ही होता कैसे होता सीन ये नून ये वाला जोड़ ये बे कि बनी भे लाम और फिर नून अलिफ ना। अब ये वर्ड क्या बन गया संभलना अगर यहाँ पर दो नुक्ते लगा ये वर्ड, ये वर्ड क्या बन जाएगा संभलता अगर यहाँ बड़ी लगा वर्ड बन जाएगा संभलते अगर बड़ी लगा संभलने, संभलने से पहले पहले ठीक हो गया आगे चलें आगे चलें अगला ये हमारे पास वर्ड है जंग जू ठीक है जी तो ये जंग जो इकट्ठा लिखा जाता है कैसे लिखा जाएगा सर ये जीम और ये बेअले बा वाला जोड़ लगाएं तो यहाँ और ऊपर का काफ या गाफ लगा दें तो ये क्या वर्ड बन गया जंग क्यों दोबारा देखें बे की वही जो बे की नेचर होती है वही नून की नेचर होती है जैसे अल्फ जोड़ बनाता है लफ के दरमियान में काफ जगह वैसे ही जोड़ बनाता है अब यहाँ पर क्या है? आपने ऐड करना है जू इसी के साथ ऐड करना है तो जीम जब लफ्स के दरमियान में आता है तो जीम की शक्ल क्या बताई हुई है ये वाली बताई हुई है तो आप क्या काम करें इसके साथ यही ये वाली शक्ल लगाएं और आगे वाव लगा दो ये वर्ड क्या बन जाएगा जंग जू दोबारा देखें बहुत आसानी से बन जाएगा कैसे है जीम ये ऐसे ये देखें जीम आगे बेलिबाव वाला जोड़ या नुनिफ नावला जोड़ उसके ऊपर कशक लगा दे तो काफ या गाफ बन जाएगा यहां से ये वाला ऐसा लगाएं और जीमवा जू जंग जू इसको गंद तरीके से या गलत तरीके से कैसे लिखते हैं बच्चे कि जीम है फिर नून है फिर गाफ है फिर जीम पत्नी जीम को यूं करते हैं और यूं करते हैं इससे कुछ छोड़ दो ये जो चीज है इससे बचे इसकी जरूरत नहीं है ठीक है ये गलत हो जाएगा हो गया इसी के साथ का एक और वर्ड है जो हम लोग को लिखना है वो है जी भगदड़ मत जाना भाग से निकला है भगदड़ मजन अफरा तफरी हो जाना लोगों के तेज़ से चलना फिरना मतलब एक अनरेस्ट की सिचुएशन पैदा हो जाना भगदड़ तो देखें ये बे है ये दो चश्मी है बन गई ये बन गई भे अब यहां इसका अलिव के साथ जोड़ लगाएं क्यों अलि के साथ जोड़ लगाएं लफ्ज़ के दरम्यान में काफ गाफ वही ट्रीटमेंट करते हैं जब वही शक्ल बनाते हैं जैसे अलिव के साथ शक्ल बनती है यहीं पर काफ लगा दे तो ये भग बन गया गाफ लगा दे तो भग बन गया अब यहाँ से बेदल बद वाला जोड़ लगा दें ठीक है और आगे ये बन गया तो ये हमारे पास क्या वर्ड बन गया बगदड़ ठीक है ये रे किस को जाहिर कर रही है दाल को जाहिर कर रही है और ये पूरी शक्ल है जब भी दाल लफ्स के आखिर में आता है तो उसकी कौन शक्ल बनती है रे वाली शक्ल बनती है दोबारा बनाएं दोबारा देखें दो चश्मी हे वाला कंसेप्ट ये देखें ये एक स्वाद की एक आंख स्वाद दूसरी आंख ये बन गया भे इस अलग सा जोड़ लगाया ये कश लगाई ये काफ बन गया और यहीं से दाल और ये भगदड़ अच्छा एक गलती बहुत पाई जाती है वो क्या है वो फे की शक्ल के बारे में है कि हम लोगों ने जब फे बनानी हो तो हम फे को इस तरह करके ना यूं करके बना देते हैं ज़रा देखिए फे के बारे में समझेंगे अगर फे लफ्ज़ के शुरू में आएगी तो फे का मुंह बंद होगा और फे का सरा कौन सा होगा वाला वसरा होगा सही हो गया अच्छा अब जरा देखें सब वर्ड होता है ना फजर अगर आप फजर को यूं करके यूं लिखेंगे तो यार ये अच्छा नहीं लगेगा भाई अब क्या करें अब वाव वाला सिरा बनाएं अच्छा वाव कैसे होती है सर ये एक लस्तन का साइन और इसको बाहर से घुमा के ले आए ये वाव अगर रे लगा देना तो ये पूरी पूरी वाव है ठीक है कैसे है सर यह लस्तन का साइन और ये वाला इसको तो बाहर से घुमा के ले इसी के आगे बे लगा दे दिए आपके पास क्या वर्ड है फे है फे यहाँ भी आ सकता है यहाँ भी आ सकता है ये देखें तो तो ये लस्तन का साइन है इसको थोड़ा सा बाहर से घुमा तो के लेके और आगे नून लगा दे यही वर्ड आपके पास क्या है काफ है तो ये जो सिरा है ये लेस देन वाला सिरा ये आपका फे में भी यूज होगा ये आपका वाव में भी यूज होगा ये आपका काफ में भी यूज होगा आइए बात समझ के ही समझ और दूसरी बात क्या है इसको आपने थोड़ा सा बाहर से घुमाना जरूर है क्यों घुमाना है मैं एग्जाम्पल देता हूं आपको कि नहीं घुमाएंगे तो क्या बनेगा जरा देखें पहले जरा इस चीज को समझे हम लोग चलिए अब हम लोग क्या लिखने कि सर वर्ड फजर कैसे लिखा जाए अब देखिए ये फे है ये देखें ये वाह वाला सिरा इसको बाहर ले और आगे जीम और रे का जोड़ अब ये क्या वर्ड है फजर दोबारा देखें कैसे फे इसको बाहर लेके आए और आगे ये देख रहे ये हमारे पास क्या है वर्ड फजर या यही वर्ड हमारे पास क्या हो सकता है फखर फे खे और रे सही है लेकिन अगर यही जो फे है ये लफ्ज के दरम्यान में आ रही हो या जोड़ के बिश के दरमियान में आ रही हो तो फिर इसकी शक्ल फिर ये खुले मुंह वाली बनेगी सब तो वर्ड होता है ना अफरा तफरी अब देखें अफरा तफरी कैसे होगा अलिफ ये देखें यह पे फे लफ्स के जोड़ के शुरू में आ रही है और यह फे। अब यही फे और जोड़ा यही है। अगर दोनों के लगे तो इकरा वाला बन जाएगा खैर अफरा अब देखे तफरी के अंदर क्या है ते और फे अब फे लफ्स के दरमियान में आ रही है और आगे रे है तो ये वर्ड क्या बन जाएगा तफरी अफरा

अगर आप इसको बाहर से नहीं घुमा के लेके आएंगे और आप दोबारा देखें वर्ड फजर है ना अगर आप इसको यूं बाहर से घुमा के और यूं नहीं करके लिखेंगे ये अब देखें वर्ड फजर है अच्छा एक वर्ड होता है मुहर्रम या महरम अब देखिए वहां पर भी क्या होता है देखे दो नुकते हैं मीम हे और रे अब अगर ये बाहर से ना घुमा हुआ हो तो ये और यानी कि फे है ना ये यूं बनी पड़ी हो और तो फे में और मीम में फर्क नहीं रहता सही है को बात पहले पढ़ रही है तो क्या कह रहे थे हम लोग जी कि इस फे को जब भी बनाना है तो इसको क्या करना है आपने बाहर से घुमा के लेके आना है तब ये वर्ड बनेगा सही है इस तरह अगर फे को मैं देखो यूं बनाऊं और सीधा ले आऊं अब ये फे हो या यही काफ हो या इसको मैं सीधा ले आऊं और ये वाव तो बड़ा अजीब सा बन जाएगा लेकिन इसके मुकाबले में अगर देखिए लेसन का साइन इसको हल्का सा बाहर लेके और यूं करूं तो अब ये ठीक लग रहा है तो ये देखें यही लेसन का साइन है इसको हल्का सा बाहर और फिर यहां से काफ लगाऊं तो ये एक अच्छा लग रहा है बात समझ आ रही कि नहीं समझ देखें ना ये सही है कि ये सही है सर ऑब्वियसली ये अच्छा लग रहा है तो ये एक छोटी सी बात आप लोगों ने जे रखनी है ये थोड़ी सी बारीकी है इससे आप क्या हो जाएगा राइटिंग में थोड़ा सा निखार पैदा हो जाएगा ठीक है जी तो अफरा तफरी तफरी लिखना सीखा हम लोगों ने फजर लिखना सीखा हम लोगों ने फखर लिखा सीखा हम लोग फिर हमने बताया कि मुहर्रम या महरम कैसे लिखा था कि मीम इसके नीचे से ये है और ये रे ठीक है ना देखे वैसे तो मीम को यूं घुमा के लेके आते हैं लेकिन जब जीम के साथ जोड़ बनेगा तो उसको यूं घुमा के यूं नहीं लेके आएंगे ये गलत हो जाएगा मीम के ऊपर फिर हम किस दिन डिटेल में डिस्कशन कर लेंगे ओके जी अगला हमारे पास वर्ड है और आज का आखिरी वर्ड है वो हम लोग को लिखना है यक जा एक जगह इकट्ठा करना यक निकला एक से बक वक से निकला भाई एक वक्त में यक जा तो जाएंगे यक जा को हम लोग कैसे लिखेंगे एक जोड़ में करके लिखेंगे तो देखें ये बेले बा वाला जोड़ लगाए ये काफ लगा दें अगर यहां पे ये लगा ये ये और या वाला जोड़ या बेल बा वाला जोड़ एक जैसे ही होता है मैं बा क्यों कहता हूँ क्योंकि बच्चे सबसे पहले बेल बा वाला जोड़ ही सीखते हैं हो गया अब देखे यहां से फ्लैश वाली शक्ल ये और इसके साथ अलिफ का जोड़ ये वाला इन सब को यकजा कर दें तो वर्ड यकजा बन जाएगा तो ज़रा देखें ये कैसे बनेगा ये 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 अलिफ वाला जोड़ ये काफ़ की कशक लगा दें तो काफ़ बन जाएगा और ये जीम अलिफ जा ठीक है यक जा होना दोबारा देखें ये ये अलफ जा वाला जोड़ है ऊपर काफ की कश लगा दें कशिश लगा दें कशक लगा दें सारे बोलते हैं हम इससे कोई गरज नहीं ये जीम अलिफ जा वाला जोड़ है तो ये वर्ड क्या बन गया यक जा एक जगह इकट्ठे हो जाना जा कहते हैं जगह को या कहते हैं एक को एक जगह इकट्ठा करती है ठीक हो गया जी चलें जी इन अल्फाज की प्रैक्टिस करें अगले लेक्चर में मिलेंगे तब तक के लिए अल्लाह हाफिज